एकम जी, ये भी पीसीबी आई है शकरपुर के शक्कर क्या लिखा हुआ इस पे सही नहीं लिखा हुआ, शायद कोई वहां से आई है ये। तो इसे अब निकाल लेते हैं, इससे डब्बा खोल लें, इसका निकाल लें जी, निकाल लें जी, यहीं पर ही निकाल। तो ऐसे ऐसे एक में एक ये देखिए जी। तो ये हमने निकाल ली जी। ये 1 टन की है, हायर में है, E7 का, इसमें एरर होगा, लाजमी बात है। तो ये देखें, शायद कि आपको नजर आपकी पड़ गई हो, हमने देख ली है। ये इसको देख लिया, दिखाएं इसमें, दिखा दें इनको भी जरा, इसका दिखाएं जी कहाँ है क्या चीज़। हाँ जी। तो रिएक्टर लगाएं, ये नंबर है मेरा जी, किसी ने रिपेयरिंग करवानी हो, काम सीखना हो तो ज़रूर रब्ता कर सकते हैं। लगाएं जिसको, इसको वोल्टेज देते हैं, अभी हम देखते हैं कि इसमें क्या है। तो लेकिन नज़र आ गया है खोलते ही, तो आपको भी इसका मैं पूरा बता देता हूँ कि इसमें क्या मसला है। E7 का एरर इसमें है। लगाएं दें कुछ ना कुछ। तो ये देख लें हमने यहाँ पे इसके, ये अब मीटर से वोल्टेज भी चेक करने हैं आपने, देखा मीटर दिखाएं, लगाएं इधर मीटर, यहाँ पे लगाएं, मीटर रखें यहाँ पे यार, मीटर को यहाँ पे रखें, मीटर को डीसी पे लगाएं जी। लग गया जी, ये देखिए। तो अब मैं यहाँ पे लगाता हूँ, तो ये देखें कि यहाँ पे वोल्टेज इसके चेक करें जी। फिर डीसी आ गए जी, कहाँ पे कितने आए, आराम से प्राप्त जरा त्याग से। ये देखें जी, इसमें ये वोल्टेज जो है डीसी यहाँ पे आए हैं, लेकिन लगाने का मकसद ये है कि इस पे देखें आईसी अपने आईपीएम पे ये कैपेसिटर की लाइट ऑन हो गई है। आईपीएम पे ये वोल्टेज जो है ये सिर्फ और सिर्फ 32-33, ये फेक वोल्टेज छोड़ दें। वोल्टेज नहीं आए, और इसके अब देखते हैं कि कैपेसिटरों पे कितने वोल्टेज आ रहे हैं, इसके चेक करें। इसके कैपेसिटरों पे वोल्टेज भी, क्योंकि मैंने जैसे ही ये खोली है उसी वक्त देख लिया। हाँ जी हाँ जी, 1 मिनट जी, 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट, चलो लगाए। ये देखें जी, कोई वोल्टेज में नहीं है, इस पे किसी तरह का कोई वोल्टेज नहीं बन रहा, ये देखें। निकाल दें, छोड़ दें। तो अब ना ही कैपेसिटर चार्ज हो रहे हैं, ना वोल्टेज बन रहे हैं, तो ना ही बनेंगे, इसको निकालें जी। अब चार्ज नहीं हुए, इसका फायदा ये, इसका नुकसान ये है, क्या हुआ है आपको अभी बताता हूँ, ये क्यों ये सिलसिला सारा हुआ है। E7 के एरर में तो जाली गई है, लेकिन इसमें ये देखें कि यहाँ पे एक ये वाली शंट लगी होती है, एक ये वाली शंट लगी। ये जो शंट है ये ब्लास्ट हो चुकी, इसकी ये खराब हो गई है, जिसकी वजह से इसका मैक्रो प्रोसेसर भी जल गया होगा, कंफर्म बात है। 100% ये पक्की बात है, इसका मैक्रो प्रोसेसर जो है वो इसका जल गया होगा, मैक्रो प्रोसेसर भी इसका जल गया होगा। और इसके साथ साथ इसमें जो है ये जो चीज है, इसमें इसकी जो आईपीएम है, ये भी इसकी चीजें जो एक दो हैं, ये शंट की वजह से अब ये पीसीबी का या तो ये चेंज करें तो फिर ये है, वरना बस छोड़ दें, कोई बात नहीं, वरना ये पीसीबी आपको ये रिपेयरेबल नहीं है। तो शुक्रिया जी वीडियो देखने का, लेकिन मकसद ये होता है कि कोई ना कोई चीज़ देखें, हर चीज़ में कोई फ़ायदा। कोशिश होती है मेरी कि आपको भाइयों को कोई ना कोई ऐसी चीज़ बता दूं जो आपके मुस्तकबिल में और बाद में भी आपके हमेशा काम आने वाली चीज़ हो। ये भी एक देखें ऐसी चीज़ है जो मैंने अभी आपको पूरी बताई है, ये भी आपके काम आने वाली चीज़ ही बताई ना। तो शुक्रिया जी, खुदा हाफिज। ये वीडियो हम ना भी लगाएं तो हमारे इख्तियार में होता है यार, हम नए ना लगाएं, लेकिन लगाते सिर्फ इसलिए हैं कि कोई भी मेरा भाई है कुछ ना कुछ सीखे। सीखने के लिए, आपके सिखाने के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ। इसके साथ ही जी, खुदा हाफिज। वेलकम जी। वालेकुम अस्सलाम। ये पीसीबी रिपेयर करवाने आए थे ये हमसे भाई, तो हाँ जी जी भाई, कहाँ से आए हैं अपना ज़रा जी तो। मैं पाकपतन से आया हूँ, और बाबर भाई का यूट्यूब के ऊपर मैंने वीडियो देखी थी, और इन्होंने कहा था कि 24/7 इनकी सर्विस अवेलेबल है, तो आप जब कभी भी आ सकते हैं। तो मैं इधर आया, और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने कुछ टाइम पे ही ये मेरी पीसीबी ग्री किट सेट कर दी बिल्कुल। और इसके अलावा मैं किट इससे पहले साहिवाल भी लेके जा चुका हूँ, उकाड़ा शहर भी लेके जा चुका थोड़ा हूँ, लाउड। और वहाँ पे जाके जो किट है वो सॉल्व नहीं हो सकी थी, तो मुझे दोबारा नई लेनी पड़ी थी। ये उसमें कुछ फॉल्ट आए थे, लेकिन इन्होंने इसको चंद सेकंड में इसका फॉल्ट निकलवा के इसको मुझे रिपेयर कर दिया है, और मैं इनसे टोटली सेटिस्फाइड हूँ। और माशाल्लाह से इनका इस साइड पे बड़ा स्ट्रॉन्ग एक बैकअप है। तो मैं आप सबको यही कॉम्प्रोमाइज़ करूँगा कि आप इस साइड पे आएँ इनके पास, और
जो कुछ भी इशू है वो इनसे सॉल्व करवाएं। और ये बिल्कुल बेस्ट, मतलब कि ना ज़्यादा रेट ले रहे हैं प्राइस में, ये मैं रिपेयर करने पे ज़्यादा चार्जेस लगा रहे हैं या कुछ, और बहुत अच्छी तरह से ये बिल्कुल ठीक करके दे रहे हैं। तो आप सब यहाँ पे ज़रूर आइए। शुक्रिया जी, खुदा हाफिज़, बहुत शुक्रिया जी आपका। नहीं जनाब, ओके हो गई आपकी पीसी भी। जी, अलहम्दुलिल्लाह।